तो सबसे पहले ना ये जो ओल्ड मेथड थे मैं आपको वो चेक करवा देता हूँ आपको कि वो काम कर रहे हैं इसके ऊपर या नहीं कर रहे। ठीक है जी, वीडियो का फुल वॉच करना तभी आपको समझ आएगा, नहीं तो आपको कुछ स्टेप वगैरह मिस हो जाते हैं, वो समझ नहीं लगता कुछ। अभी जो जैसे हम पहले करते थे यहाँ करके, यहाँ ऐड नेटवर्क के ऊपर करके या इसके ऊपर करके करते थे, डोंट अलाउ, इसको ऐसे करते थे ना, वो मैं वहाँ से चेक करवा देता हूँ। ये खुल जाता था हमारा। अभी हम चलते थे परमिशन। यहाँ पे आप एक चीज़ नोट कर रहे होंगे कि यहाँ पे सर्च बार का एक ऑप्शन आता था, उसके अंदर हम सेटिंग वगैरह या यूट्यूब वगैरह सर्च कर लेते थे, तो हमारा जो आपने क्रोम वगैरह कुछ खोलना होता तो खुल जाता था, उसके बाद काम स्टार्ट कर देते। इसमें वो चीज़ नहीं है। ठीक है जी, एक तो ये हो गया। अभी मैं दूसरा दिखा देता हूँ। ये कि दूसरा क्या होता था कि हम ना यहाँ से ऐसे करके कर निकाल लेते थे ये चीज़। यहाँ पे सर्च करते थे, यहाँ पे सर्च का ऑप्शन जहाँ असिस्ट का ऑप्शन ऐसे करके आ जाता था। ठीक है, इसमें वो भी काम नहीं कर रहा। तीसरी चीज़ मैं और दिखा देता हूँ आपको, क्या होता था। हम यहाँ से करते थे हिंदी लैंग्वेज को सिलेक्ट, जो वाला जुगाड़ था वो भी हमने बहुत फ़ोन किए थे उससे, लेकिन अब वो जो लेटेस्ट फ़ोन आ रहे हैं ना वीवो के, उनके ऊपर वो काम नहीं कर रहा। मैं ये भी दिखा देता हूँ। अरे हम ये वाला बटन होता था ना, ये वाला, इसको हम दबा के रखते थे तो मैं यहाँ पे हाँ सेटिंग का ऑप्शन खुल जाता था कि बादशाह को जोड़ो यहाँ पे। ठीक है, ऐड कीबोर्ड का ऑप्शन आता था इसमें ऊपर, वो भी नहीं है। ठीक है जी, तो चलिए अभी मैं आपको बताता हूँ कि आपको इसको कैसे करना है। ठीक है जी, वीडियो को फुल वॉच करना तभी आपको समझ लगेगा। ठीक है दोस्तों, अब उनको क्या करना है, एक सिम कार्ड लेना। ठीक है, सिम कार्ड को अब डाल के भी ऐसे निकाल सकते हो शटर, लेकिन जो मेरे पास जो नया मेथड में लेके आया हूँ ना, तो ये वाला है। ठीक है, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है, अभी यहाँ पे क्लिक करना है, अभी यहाँ पे नोट के ऊपर क्लिक करना है। ठीक है जी, अभी आप यहाँ पे सर्च कर सकते हो। ठीक है, यहाँ पे ऐसे करके यहाँ पे क्लिक किया, ये देखो डार्क हो गया ना, इसके ऊपर क्लिक किया, ओपन हो गया। अभी दोबारा फिर बता देता हूँ, इमरजेंसी में जाना है, ये वाला कोड डायल करना है यहाँ पे, अभी यहाँ पे क्लिक करना है, उसके बाद नोट के ऊपर यहाँ पे आपको ये टाइप कर लेना है जी। ये किया, ऐसे किया, ओपन किया, अभी यहाँ के ऊपर, अभी सेटिंग के ऊपर, अभी हिस्ट्री के ऊपर यहाँ, और फिर यहाँ, अभी यहाँ पे सर्च कर लेना है आपको BN-ROM FRP यहाँ पे। उसके बाद आपको जाना है यहाँ पे, अलाउ कर देना है, यहाँ पे सर्च कर लेना है आपको मैं थोड़ा बैक कर देता हूँ, यहाँ पे V करके, यहाँ पे गूगल सर्च के ऊपर अलाउ, ये नहीं आया। ठीक है, भी आपको क्या करना है, सेटिंग के अंदर चलते हैं, शॉर्टकट एंड एक्सेसिबिलिटी, सॉरी यहाँ पे क्विक टच, यहाँ पे ये आ गया जहाँ पे। अभी हम इसके ऊपर क्लिक कर लेते हैं, कस्टमाइज कर लेते हैं, यहाँ से ऐड कर लेते हैं। यहाँ पे एक ऑप्शन होता था ये वाला वी ऐप स्टोर। ठीक है, इसको ऐड किया, अभी चलते हैं यहाँ से बैक, अभी फिर दोबारा से यहाँ पे क्लिक किया तो वी ऐप स्टोर, आप यहाँ से इसको खोल सकते हैं। ठीक है जी, एक चीज़ और बता दूँ, अगर जो हमारा जो किक बॉल ऑन हो जाएगा ना, हम बैक जा सकते हैं,
मतलब होम स्क्रीन के ऊपर भी जब यहाँ से भी इसको खोल सकता है, ज़रूरी नहीं है कि आपको उसी जगह पे आके इसको भी को खोलना है, ठीक है। मेरा तो यहाँ से खुल गया, कई बार यहाँ होता था ना, यहाँ से भी निकल आता था ये। यहाँ पे मैं सर्च करता था तो वी ऐसा करके यहाँ पे नीचे बन के आ जाता था। इसमें नहीं आया तो मैंने यहाँ से इसको ऐड कर लिया है, ठीक है। जहाँ पे किया अभी यहाँ पे इसको, यहाँ पे जैसे हम सर्च करते थे ना क्विक शॉर्टकट मेकर, इसमें वो चीज़ नहीं आ रही। ये वाला बन के आ गया है, ये वाला क्विक शॉर्टकट मेकर। एक जब इसको डाउनलोड करोगे तो ये कुछ अलग तरीके से अब हो रहा है। मैं इसका दिखा देता हूँ। थंबनेल ये ना इस टाइप में बन चुका है अब, मतलब ये काम नहीं कर रहा सही से जी। कहने का मतलब अभी आपको क्या करना है, यहाँ पे सर्च कर लेना है एक्टिविटी लॉन्चर, ये वाला। इसको मैंने डाउनलोड किया है तो आप इसको ऐसे करके खुल जाएगा जी। पहले ना मैं आपको वो क्विक शॉर्टकट चेक करवा देता हूँ यहाँ से। ये भी आप देख सकते हो कि मैं प्रूफ दे सकता हूँ आपको, ये काम करता है नहीं करता। ये देखो, सॉरी ये गलत हो गया, मेरे को क्विक करना था, क्विक। ये वाला देखो, ये इस टाइप में काम कर रहा है। जैसे पहले दूसरे लोड खुलता था ना, ये अब ये अलग हो चुका है थोड़ा सा। इन्होंने पता नहीं इसको कस्टमाइज़ कर दिया है कुछ कंपनी वालों ने या कुछ ऐप वालों ने, सही से नहीं चल रहा है यहाँ पे। अभी आपको ये नए वाला ये डाउनलोड करना है। एक इसमें भी दिखाऊंगा कि इसमें भी एक एरर सा आता है। अभी आप उनको चलना है, इसके आपको सर्च करना है यहाँ पे कि अपना फैक्ट्री टेस्ट कहाँ पे है जी। ये रहा फैक्ट्री टेस्ट। अब इसके ऊपर क्लिक किया, इसमें आ गया। यहाँ पे इंजीनियरिंग टेस्ट 1 आ गया। जैसे हम ना इसमें चले जाते थे, इसमें देखो ये एरर सा आता है, ये एरर आने लग गया। अभी जैसे हम इसके ऊपर क्लिक करते थे ना, अब मोड खुल जाता था। जैसे 1 पे भी करके दिखा देता हूँ, वहाँ इसके ऊपर भी ये वाला सेम एरर आने लगा है। तो वो सोच रहे हैं कि इसको क्या करें। मेरे को कमेंट आ रहे थे थोड़े बाद, तो मैं बताता हूँ आपको क्या करना है। ये मेन स्टेप है, ठीक है। आपको क्या करना है मैं बता देता हूँ आपको। कहाँ गया, आपको ये 1 को भी आप कर सकते हो, नहीं तो आपको कुछ इसमें कुछ 1, 2 या 3 वगैरह कुछ सिलेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है। आपको पता क्या करना है, इंजीनियरिंग टेस्ट के ऊपर खाली क्लिक करना है ऐसे। अभी इसके ऊपर गए, इंजीनियरिंग के ऊपर गए, यहाँ से चलते हैं यहाँ पे। ये देखो हमारा होम पेज है वो आ चुका है जी। तो मेरे को मैसेज आने भी शुरू हो गए। तो बस ही दोस्तों इतना सा काम था, ये मैंने आपको बताने के लिए वीडियो बनाई थी। जो स्टेप मैंने बताया ना वो मेन स्टेप है, अगर आपको उसको फॉलो करेगा तो आपका टाइम ख़राब नहीं होगा। मैं दिखा सकता हूँ मैं आपको यहाँ से, ये देखो जी। मैं आपको मॉडल भी इसका चेक करवा देता हूँ यहाँ से। अबाउट के अंदर चल के ये देखो V21 5G ये वाला मॉडल है, ठीक है। अगर और भी कोई फ़ोन आ सकता है तो आप उसको आसानी से इसके साथ भी को बाईपास कर सकते हो। अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना और अपने किसी दोस्त के साथ शेयर भी कर देना, क्योंकि यहाँ पे एक वीडियो की लाइक की वजह से हमें थोड़ा मोटिवेशन मिलता है, हम और वीडियो बनाते हैं। ठीक है दोस्तों, तो मिलता हूँ आपको बहुत जल्द एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।